हम लोग देख रहे हैं कि ये एक पैर छोटा है, एक पैर बड़ा है। ये देखेंगे तो थोड़ा सा इसमें माइनर सा फर्क पड़ रहा है कि लेफ्ट वाला लेग इनका छोटा है, शॉर्टनिंग है, और राइट वाला लेग थोड़ा सा लेंथ है, थोड़ा सा बड़ा है। ठीक है, अभी हम लोग इसका एंकल का एडजस्टमेंट करके फिर देखते हैं, फिर छोड़ेंगे। अब हम देखते हैं एंकल को एडजस्टमेंट करने के बाद हम लोग देखते हैं इनका जो छोटा बड़ा पैर आ रहा था वो कैसा है। अभी देखेंगे, फिर छोड़िए। अभी देखेंगे पूरी तरह से इक्वल है, पूरी तरह से दोनों पैर के अंगूठे बिल्कुल इक्वल हैं। पहले छोटा बड़ा हो रहा था, अभी बिल्कुल